हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। आज की जो वीडियो होने वाली है ये रेनॉल्ट की डस्टर के ऊपर होने वाली है। ये डस्टर है, डीजल में है ये गाड़ी, जिसके अंदर डेल्फी का ईसीएम होता है। तो डस्टर दो आती हैं, एक डेल्फी का ईसीएम होता है जिसके अंदर, और एक होता है कॉन्टिनेंटल की किट होती है। तो ये डेल्फी की है। और इसके अंदर जो अभी प्रॉब्लम है, सबसे पहले गाड़ी स्टार्ट है, गाड़ी रनिंग कंडीशन में है, लेकिन जो प्रॉब्लम है इसके अंदर ये है कि गाड़ी एक्सीलेट नहीं ले रही। एक्सीलेटर पैडल को जितना भी अपने दबाएं, गाड़ी रेस नहीं ले रही है बिल्कुल भी। तो इसको मैंने डायग्नोस कर लिया है। बेसिकली क्या हुआ था कि कस्टमर ने गाड़ी का जो इंजन है वो अच्छे से धो दिया था पकड़ के, सर्फ वर्फ डाल के अच्छे से, काफ़ी मेहनत करके इंजन धोया उन्होंने। और उसके बाद ये गाड़ी रेस लेना बंद कर गई, धीरे धीरे, मतलब एकदम से नहीं, धीरे धीरे रेस लेना बंद कर गई। अब इसके पीछे का रीज़न जो है ये है कि इसका जो ईसीएम होता है बैटरी के पीछे लगा होता है। ठीक है, ये देख सकते हैं आप, डेल्फी का ईसीएम है। तो ईसीएम के अंदर चला गया है पानी, और पानी जाने के वजह से, शॉर्टिंग होने की वजह से ईसीएम इसका हो गया ख़राब। तो इसके ईसीएम का फॉल्ट है। बेसिकली ईसीएम रिपेयर हो जाते हैं, लेकिन डेल्फी का डस्टर का ईसीएम रिपेयर नहीं होता है, क्योंकि ये ईसीएम जो है ये खुलता नहीं है। अगर इसको खोलेंगे तो इसकी पीसीबी टूट जाती है, इसके कंपोनेंट्स टूट जाते हैं, तोड़ के निकालने पड़ते हैं। तो इसके कंपोनेंट्स जो हैं वो टूट जाते हैं जब इसका अपने ईसीएम खोलते हैं। ये तो या तो सारे के सारा ईसीएम डीशोल्डर करना पड़ेगा, फिर दोबारा चेक करना पड़ेगा, फिर से शोल्डरिंग करना पड़ेगा। तो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, और उसके बाद भी सक्सेस हो या ना हो कोई पक्का नहीं है। तो इसीलिए इसका ईसीएम अपने करेंगे रिप्लेस ही इसका जो है वो बेस्ट सोल्यूशन है। तो अभी मैं इसका ईसीएम खोल लेता हूँ और ऑन टेबल दूसरा ईसीएम आपको दिखाऊँगा, और जो इसकी कोडिंग है, प्रोग्रामिंग है, वो भी करके देखेंगे। देखते हैं उसके बाद गाड़ी में प्रॉब्लम सही होती है नहीं होती। तो अभी अपने टेबल पे आ गए हैं। तो ये है दूसरा ईसीएम, और ये है जो गाड़ी में से निकला हुआ है। तो आप देख सकते हैं, पार्ट नंबर मैं आपको दिखा देता हूँ, एकदम मैचिंग में है, पार्ट नंबर दोनों के दोनों सेम है। और बहुत ज़्यादा टफ नहीं रहती इसकी प्रोग्रामिंग भी, ईजी है, हो जाती है नॉर्मली। और अभी अपने करेंगे नया वाला ईसीएम इसके अंदर इंस्टॉल। 3 कपलर लगते हैं इस ईसीएम के अंदर। सो ये भी डेल्फी का है, ये भी डेल्फी का है, और ऊपर आप पार्ट नंबर देख सकते हैं, एकदम डिटो सेम है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है इसके अंदर। बस सीरियल नंबर थोड़ा सा अलग होगा, बाकी सारे के सारे जितने भी नंबर्स हैं वो सारे के सारे सेम हैं। ठीक है, तो अभी गाड़ी पे आ गए हम लोग। तो सबसे पहले मैं लगाता हूँ इस ईसीएम को। लेकिन आप एक चीज़ का ध्यान रखिए, जब भी ईसीएम लगाएंगे या निकालेंगे तो बैटरी का नेगेटिव का टर्मिनल निकाल दें, क्योंकि मैंने तो नहीं निकाला, चलो हमें तो पता है इस बात के बारे में। क्योंकि कई बार निकालते करते ईसीएम अगर थोड़ा सा भी टच हो गया गाड़ी के पॉजिटिव टर्मिनल पे, तो ईसीएम शॉर्ट हो जाता है। तो शॉर्टिंग के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, इसलिए आप एक टर्मिनल बैटरी का निकाल दें तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो अभी इसको करते हैं इंस्टॉल के बाद, इंस्टॉलेशन के बाद मैं इसकी करता हूँ कोडिंग प्रोग्रामिंग करने के बाद इंजेक्टर कोडिंग करेंगे। इंजेक्टर कोडिंग करने के बाद ही अपनी गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, उससे पहले अपनी गाड़ी को स्टार्ट नहीं करेंगे। तो इसके यहाँ पे 2 बोल्ट होंगे 10-10 नंबर के, एक ऊपर है, दो भी, तीन बोल्ट्स हैं, 2 ऊपर हैं और 2 नीचे हैं, एक नीचे है। पानी है इसमें, यहाँ पर टेप मर जाए ना।
तो गाड़ी की प्रोग्रामिंग मैंने कर दी है, इंजेक्टर कोडिंग भी मैंने कर दी है। तो अभी गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं, इग्निशन ऑन करेंगे। सो लाइट्स प्रॉपरली आ रही हैं, गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं। OBD मैंने लगा रखे है अभी। गाड़ी एकदम बढ़िया स्टार्ट हो रही है। एक्सेलेरेट करके देखते हैं। एक्सेलेरेशन भी बहुत बढ़िया पकड़ रही है गाड़ी। तो अभी प्रॉब्लम नहीं है कोई भी गाड़ी के अंदर, कोई लाइट भी नहीं आ रही है, ना ही कोई ग्लो प्लस की लाइट है और ना ही चेक इंजन लाइट है। फॉल्ट फ्री गाड़ी है एकदम, और इसे हम अपना परफेक्टली बढ़िया वर्क कर रहा है। स्टेबल है इंजन, कोई वाइब्रेशन नहीं है, हंटिंग नहीं है और कोई स्मोक भी नहीं है गाड़ी में। तो ये थी एक शॉर्ट वीडियो डस्टर के बारे में। अगर आपकी डस्टर में भी कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग विजिट कर सकते हैं और या फिर मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं अपनी डिटेल्स नीचे दे रहा हूँ। सो अगर पहली बार है चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अपनी अगली किसी अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। I live inside my own world of